तो फ्रेंड, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Vivo X100 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप Vivo X100 5G फ़ोन यूज़ करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo X100 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आप लोग को बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप लोग को शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को ऑडियो एडजस्टमेंट में आ जाना है। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo X100 5G फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, चलिए तीसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोग को सिस्टम मैनेजमेंट में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। तो दोस्तों, यदि आप अपने Vivo X100 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो दोस्तों, इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo X100 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यही आपको 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। उसके बाद से आपका Vivo X100 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।